क्या आपने कभी ऐसे फूल के बारे में सुना है जो 12 साल में सिर्फ एक बार खिलता है? यह है नील कुरंजी, एक अद्भुत फूल जो पश्चिमी घाटों की ढलानों को नीले बैगनी रंग में रंग देता है। यह दुर्लभ नजारा केरल के मुन्नार, तमिलनाडु के कुर्ग और कर्नाटक के कुछ हिस्सों में देखा जा सकता है। यह नजारा इतना मनमोहक होता है कि इसे देखने के लिए दुनिया भर से पर्यटक आते हैं। ये सिर्फ एक फूल हमें धैर्य और प्रतीक्षा का महत्व सिखाता है। अगली बार 2030 में इसके खिलने की उम्मीद है। क्या आपने कभी इसे खिलते हुए देखा है?